हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल स्मार्टर एवरीडे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे एक होम थिएटर का जिसका जो बेस स्पीकर है उसमें बेस नहीं निकल रहा है, गूं गूं करके साउंड आ रहा है, वाइब्रेट हो रहा है। उसमें क्या प्रॉब्लम है देखेंगे। Go! यहाँ पे देखिए, ये जो हमारा बोर्ड है इसमें जो हमारा मेन कैपेसिटर 2 लगा हुआ है। इस ये कैपेसिटर ख़राब होने से ऐसे साउंड आता है। और जो जिसका जो साउंड वाइस है इसमें 4 लगा हुआ है। ये साउंड वाइस जो बेस का साउंड वाइस जो है वो भी ख़राब होने से ऐसे होता है। हम ये साउंड वाइस को निकाल के देखेंगे ठीक हो रहा है। Thank you for watching video. Please like, comment, share and subscribe.